प्लासेंटा ज़रूरी नहीं कि सिर्फ यूट्रस की एंटीरियर वॉल पर ही हो, क्योंकि प्लासेंटा एंटीरियर वॉल के साथ साथ यूट्रस की किसी साइड वॉल पर भी मौजूद हो सकता है, जैसे कि इस केस में लेफ़्ट लेटरल वॉल पर नज़र आ रहा है और अल्ट्रासाउंड पर आप इसे यूं देख सकते हैं। ऐसी सूरत में माँ को बच्चे की मूवमेंट ज़्यादातर राइट साइड पर महसूस होती हैं। राइट साइड पर बच्चे की हरकत महसूस होने का ताल्लुक बच्चे के जेंडर से नहीं होता। ये बेबी ब्रीच पोजीशन में है और इसकी लेग्स नीचे की तरफ हैं और इसकी स्पाइन देखें ऊपर की तरफ है। बच्चे की हार्ट बीट 142 बीट्स पर मिनट है। बच्चे के हाथ, पाँव, चेस्ट, एब्डोमेन और कॉर्ड सब आप देख सकते हैं और ये सारा का सारा ब्लैक एरिया जो बच्चे के तरफ मौजूद है, ये एमनियोटिक फ्लूइड है जिसमें बच्चा मूव कर रहा होता है। अब आती है बच्चे के जेंडर की बारी, तो ब्रीच बेबी के लेग्स एरिया को थोड़ी देर फोकस करें और वेट करें। बच्चा खुद ही टांगे हिला हिला कर अपना जेंडर शो कर रहा है। ये देखें, ये बेबी दोनों लेग्स के दरमियान कॉर्ड के साथ साथ एक टर्टल साइन भी शो कर रहा है, यानी ये बेबी बॉय है। क्या आप इसे अप्रिशिएट कर पा रहे हैं? अगर हाँ, तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब टू अल्ट्रासाउंड डॉक्टर समरा के साथ। और हाँ, अगर आपका डॉक्टर आपको अल्ट्रासाउंड पर जेंडर बता रहा है तो आप डॉक्टर से रिक्वेस्ट कीजिए कि वो आपको स्क्रीन पर जेंडर दिखा दें, क्योंकि अब तो आप भी जेंडर स्पेशलिस्ट बन चुके हैं। अपना बहुत ख्याल रखिए, मुझे इजाज़त दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।